So the basic thing, first question will always be like, tell me something about yourself. My name is Vince Anand. I have just passed out of my high school. I took a drop year for any kind of improvement that I could make academically or pursuing my interest and exploring other options in life. I'm a very curious person, trying to explore possibilities of life, trying to explore several things. And other than that, I am very much change adopting person and open-minded. Yeah. Can you give an example of open-minded nature of yours? I'm open-minded with this kind of thing. Like the traditional people who are there, they are very resistant to change and adopting new things. Like if you go one generation back, they are not accepting the technology. Even there are peoples who are not shift, who do not want to shift to online interview kind of thing. They say it's very unprofessional. And this is the new trend that we have to adopt. They are not accepting change and not accepting new things. So you're saying you are able to accept new things. That's why you are, open-minded. Open-minded in terms of technology adoption. Open-minded in adopting new possibilities and opportunities. Okay, so non-technological also, I guess, right? Huh. Not tr following the tr bugging the trend at some time tr traditions and going ahead. Okay, tell us about your weaknesses. Some of the weaknesses are there that I'm very Actually, much just your head is a bit cut. okay. Yeah, go a bit down. Yeah, please. One of the weakness that I could think about myself is I am sometimes easygoing kind of person. Some people could easily convince me and take an advantage out of me without not letting me realize that I was actually used by him. So this is one of the weakness that I think. But later Weakness. you know that you are used by them. Maybe I could find it out. So Okay. I will improve it Any next time. example you want to give? Any example? Yeah, when I was around class 8, 9th, some of my seniors tried to take advantage of me because I was in a hostel kind of school. It was completely boarding school. So seniors tried to take advantage of me. Yes, Sejal, please. You want to ask a question? No, I don't want to ask you questions. Just that don't tell your actual weakness to anyone. I mean anyone, either the interviewer or anyone. You don't have to tell your actual weakness. You can say I'm too hardworking because of that. I sometimes ignore my family, or I'm too straightforward. You just have to tell your strength, making it a weakness. I mean, telling actual weakness to the world is very risky. And that risk is like unaffordable. So don't do it. Fake your weakness. Sure. Okay. Yes, Nanda, please. Hi, Mr. Prince Anand. I would like to ask you a question. For how many years you are going to study at IIM? 5 years. Okay. After 5 years, what do you think you would be in this position, and what are your thoughts? I would be in this position, and what are your thoughts? In these 5 years, what do you want to be? Okay. Basically, why I chose this co particular 5-year integrated course is what was a very diverse set of curriculum. In the curriculum, I would be exposed about economics, philosophy, psychology, technical skills, so many soft skills, team building. And at the end of those 5 years, I would be somewhat like really a professional, enriched with knowledge, skill, temperament, and so many things that would help me empower, that will empower me for my professional career. And also, it will help me accomplish my dreams and pursue my interests. Like I want to be good. I am very much interested with data science driven decision making capabilities.
in healthcare sector, in ed tech, in finance, computational finance. These are the pursuits that would be changing, disrupting the future business environments, which I'm very much interested in. So at the end of 5 years, I want to see myself really a good professional working in with new business environment, really adopting some of the ancient traditional practices. 1,000 years back, we were very rich, contributing 32% to the GDP. But today we are not. We have adopted Chicago School of Thought and London School of Business. I think we need to look back, regain our glory economically in business environment, and establish this country, work to establish this country again economically strong. You spoke about data science. So presently, what do you consider your best skill? And do you believe that it will help you in your course or like later life after 5 years? I recently pursued a 1 week course from IIT Kharagpur. It was an online course by NPTEL. It was about innovation and entrepreneurship in a post-COVID world. So there was one of lectures by an IBM research director. So he was part of the research team, and in his lecture I got really interested in. He talked about data science, and I even pursued a 1 month data collection internship kind of experience with one of organization called Hindustan Talks. They were collecting relief work data, what they were trying to make some relief work around the migrant laborers and the unprivileged people. And I was trying to coordinate with all the ground workers and trying to collect the data of how much food they were distributing, to what kind of individual they were distributing for that organization, collecting those data. So do you consider data science as your best skill? Maybe in the future. I'm talking about your present best skill. What do you consider? Presently, one of the best skills that I have, yes, communications. Teamwork is one of my skills, and adapting to new changes. And can you give some specific examples with respect to these skills? Communication skills. In class 12th, I gave a very eloquent speech on cleanliness is next to godliness on 2nd October, on the eve of Mahatma Gandhi Jayanti. And I got the first prize for that. This can a little bit symbolize about my communication skills. And second, about leadership skills. When I was in class 10th, I was leading the chemistry department of school science exhibition, which is held biennially. So I was assistant leader, and I was coordinating the whole chemistry department, where I had to coordinate across. Do you have recent example of leadership? Recently, I was more involved with kind of preparations and improving my scores. So no. Okay. Can you give me a specific example of a time when you used good judgment or logic in solving problems? Any specific example? I cannot recall at this point. I'll think about it. You must think about these things, because you are going for a management course. So you should have some examples ready. Okay, describe me a time when you failed at something and how you responded to that. Yeah. So after class 10th, having a good 10 CGPA, I wanted to pursue IIT JEE. And I went for JEE and all. I qualified for JEE mains. Like last year I had 87 percentile, and this year I have 96 percentile in January mains. So I improved my scores, but I'm not sure what IIT I would get or not. I wanted to clear IIT in the first attempt. It was a kind of depressing situation, and I chose other options like Delhi University. It was a kind of failure for me, because when I was in class 10th, I was very much confident enough to get into IIT. So it was a kind of being downtrodden. So like how you responded to that, I want to hear that. Yeah, when I didn't respond. When you didn't qualify JEE? I did qualify JEE mains, but not JEE advanced, which was the goal. So it was a kind of failure. So I started
finding possibilities, like what are the alternatives to JEE Advanced? So like this is IIM. So this is again a premier institute of the country. This is one of the good options. And other than JEE, I found out that there was Delhi University. I found out there are possibilities to go abroad. But as per the scenarios, when I was exploring through options other than JEE after facing a failure, it was too late to adopt to a Western curricula and all. So I tried to stay in India and I figured out, researched a lot over the internet. And yes, finally I talked to my parents and all that I have other options. And finally, I convinced them. Okay, so have you worked on any school projects or like anything collaborative with a team or some other friend, classmate? Have you worked on something like that? School project. Yeah, I represented any kind. It can be anything cultural. Yeah, I represented my school. Okay, so I'm having a specific question around that. Can you give me an example when you had to work with someone who was difficult to get along with, and how you responded to that situation? Okay. Difficult to work along. Yeah, when I was in class 10, through my exhibitions, yes, it was so many people were there. It was difficult to work along with. Like I had seniors with me who were in the team. I had juniors in the team. So how you responded to the situation? Yeah, I would tell you a specific example. A junior wanted to do a project in the exhibition, but it was not financially viable. He wanted to bring chemicals that was not affordable. And he said that if I do this project, I will be in the team. If I don't do this project, I will not do anything in the department. So it was, I tried to convince him. I researched a lot and I gave him, look, there are more options. And finally, I was successful enough to convince him to new options and new projects. And he finally adopted a new project. Okay. Okay. Do you have anything to tell? Like, tell me a time when you came up with some innovative solution to challenge your teammate, classmate, or your teacher. It may be a teacher as well. Okay. So there was a problem. There was a solution which you innovated, and teacher was telling something and you challenged him. So how you handled that kind of situation? No, I don't remember any. Okay. Like you should have some example of innovation in that. I believe this can, you can have multiple questions around this thing. Can you tell any accomplishment till now which you are most proud of? Accomplishment till now? Yeah, one of the accomplishment was last year in 2019 when I was searching through options to do something new other than JEE and engineering, the rat race. I would say I got to know across an organization which was talking about public policy. I got to know about it in the month of January, and the last date was just 10 days ahead to apply. I eventually applied it, and the questions I was asked was really made me think through my past, and at the end I finally got into that public policy camp. It was held in New Delhi, and in that public policy camp I came across peers who were MBA professors, who were students from Harvard, who were students from Delhi University, IITs, and universities all across the country, University of Birmingham, University of Israel. They were professionals from Supreme Court, a practicing advocate. It was a peer group of 150 people, and I was one of the curious kids, just class 12 pass out. There was one more student of my age. He was junior to me, class 10 student. And it was a great enriching and learning experience. And thank to them that they selected me at such an early age to experience something really new for a period of 1 month. It was a learning experience that I finally achieved out of luck, maybe.
Okay. I have one more question. Can you share any accomplishment that shows your initiative and willingness to work hard? Any specific example? No, I have not taken any initiative as of now, but I am planning to take initiatives. Like, I have been brainstorming on some of my startup ideas with my friends, with some of senior people I have come across in my life, and evolving the thought process, the challenges that I would face when I really get onto the paper and execution. So it's under process of development. I want to execute. I have not taken any initiative yet. You spoke about that you are a very good team player. Can you tell me a time when you worked with a team and one of the member was not doing the share of the work which he or she was supposed to do? How you handled that situation? Okay. Yeah, I don't. Yeah, this thing has happened, but I think in the camp that I went last year, we were asked to design a policy. In the policy bootcamp, we were asked to design a policy about self-help groups who help in women empowerment, and how could we encourage more self-help groups in places like Bangalore. We have such self-help groups which operate to help women empowerment. So when we were designing, we had a team of 10 people, and some of them were just researching, reading through the articles about self-help groups, improving their own knowledge. So at the end, I was one of the junior people, the most junior people among them. So I had nothing to respond. I was just learning from there. I would say the people just ignored him. The person who was not responding, the people just ignored them. Did you take any initiative to talk back to him, like, this is the work and you have to do, or something like that? No, I didn't. You also just ignored? No, I didn't ignore. I tried to learn from everyone. Even him who was not responding, and even him who was very much actively participating in the team. But you didn't raise your voice, right? I think I was young, too young to understand, to reply back. Okay, I'm done, Vishal. Sejal, please. So, Prince, how will you add value to our campus or college if we are selected? Yes. I had the privilege to talk to some of the alumni of IIT. Recently, I had some privilege to talk to some of alumni of IIM Rohtak. And her name is Garima Chauhan. She is currently a consultant in Vietnam. And I talked to her about the culture of this college, particularly. So the culture in this college has been very enriched by the very trustees and the founding directors and the professors of this college has been very vibrant, as suggested by her. And second, this campus is very near to New Delhi, just 80 kilometers from there. So I can have a very good exchange, and very, very good exchange of faculty is possible from other campuses very near to New Delhi. And I am a policy enthusiast. So from here, it can add up to, sorry, galat direction mein ja raha hai. Answer ko fir se frame karna padega. I'm asking, how can you add value to my campus? Ye almost waisa hai. Why should we hire you? Why should we? Yeah. First of all, I talked about the cultural environment within the college. It is basically depends on the peers and seniors that you get. And other than that, the professors and the direct founding directors, and what are the environment within the college. So as per the alumni that I have interacted in the past, they suggested that, yeah, it has been uphill the process, because this is third generation IIM.
and it is under development. So you will get lots of opportunities to take initiatives like finding new clubs, financial clubs, startup clubs. You can build your own. And yes, when I will be taking my own initiative in the college with your startup ecosystem, your network, it will help me grow me individually and also contributing to new opportunities within the college. We know that we will create opportunities for you. We know that we'll add some value. But what value you will add to our college? That is my question. Okay. So I have some of my ideas to execute, some of startup ideas that I have. Maybe I'll get right set of peers to finally get to the end of that and finally execute in the real world, experimenting within the college, like having my own startup incubated with the college, and I will try to execute that properly. Okay. Who's your inspiration in life? Okay. Do you have any inspiration? Maybe yeah, of course I have. It's not one person. It's actually three individuals combined that in proportions, you would say, Swami Vivekananda, APJ Abdul Kalam and Elon Musk. These three persons that I really look up to in proportions. What's the birth timing of Elon Musk? Timeline of Elon Musk. Birth timing. Is birth timing really important to know if someone follows? I doubt that. Sir, actually, while I was facing an interview, I just said like Sandeep Maheshwari is my ideal. He inspires me so much. So I was asked this question and I didn't have the answer to it. Then later on, I came to know that while telling your inspiration, you should use your relative. I guess maybe this is not important or whatever. Maybe you were asked, but I still found, like, sorry to say, I still found it really futile to ask. मैं बता रहा हूँ नीरज, इसमें क्या फायदा है? फायदा कोई क्वेश्चन ऐसा पूछना चाहिए कभी कभी जिसका मुझे पता है कि he doesn't know the answer and I want to see how he reacts to that. I can say one thing to the prince, like if at all these type of questions you arise, they also don't know the answer. If at all they are asking any dates or anything, till January 26th, not a problem. They are not going to go to Google and they are not going to search. They only see how positive you are. How positive you are and how in depth you are telling as your words are. That's it. Okay, Adul sir, you want to ask a question? So, sorry, I joined the call late, so I don't get the context. Yeah, so the context is, it's a mock interview of him. He's going for IIM Rohtak personal interview for integrated course. Okay, fantastic. So, Prince, as an IIM Ahmedabad alumni, and I also had a chance to speak to IIM Rohtak. I was in Delhi. I had a chance to invited by the IIM Rohtak entrepreneurship cell to give some talk. That was the first inaugural talk on entrepreneurship, so I was one of them. So, great. So, IIM Rohtak has one very big advantage over other IIMs. Can you tell me what that is? Sorry, sir. I do not know that. So, it was a cat-type interview question, but you could make up anything you want. I mean, there's no right or wrong answer. I will give one answer. Tumne bola tha, Prince, ye integrated course, IIM Rohtak. It is very unique. Yeah. दिल्ली में कोई IIM नहीं है. तो IIM Rohtak literally acts like IIM Delhi. हाँ, आप बगल में उन्होंने लखनऊ ने नोएडा में कैंपस बना लिया है, but IIM Rohtak is literally like IIM Delhi, क्योंकि दिल्ली कैपिटल बीइंग एंड
such a big entrepreneurship ke liye, economy ke liye, politically, Delhi is a very important center of India. But there's no IIM. There's IIT Delhi, but there's no IIM Delhi. Mm-hmm. So IIM Rohtak is literally like IIM Delhi. So that's the way placement by jana ho, so that's the pitch I would give. And I think IIM Rohtak, they do. And they also conduct many of their events. The event I was attending, actually, mujhe bulaya tha, to IIM Rohtak had organized a conference in New Delhi, close to the parliament. And usme I was one of the speakers. So IIM Rohtak ka jo Delhi advantage hai na, Rohtak ek disadvantage bhi hai, ki slightly far from the main hub action. Ki is like a Haryana ke beech mein hai, to community transportation and many other challenges were there. But Rohtak ka wo weakness bhi hai, but bahut acha campus to banane ki jagah mein. Aur sabse bada strength hai ki Delhi is very close to you. I mean, not very, a few hours you can come to Delhi. तो आप बोल सकते हो कि वी आर लाइक हम लोग आई एम दिल्ली के भाई है, या हम लोग आई एम दिल्ली, वी आर आई एम दिल्ली, सो टू से आई एम दिल्ली एनसीआर है, क्योंकि रोहतक और दिल्ली का डिस्टेंस जो है, पहले डिस्टेंस था भी, पर जिस तरह से अभी नई नई मेट्रोज और नई नई ट्रेन्स आ गई हैं कि द कम्यूट इज बिकमिंग वेरी वेरी फास्ट, तो दैट एडवांटेज जो गुड़गांव में था या नोएडा में था, वो रोहतक ऑल्सो कैन स्टार्ट क्लेमिंग दैट. सो दैट्स जस्ट वन ऑफ माई व्यूज. व्हाट डू थिंक ऑफ दैट? Yeah, it's a good thing. Or I think most IIMs are not in metros. In Guwahati, shayad Bangalore wala hai shayad, aur jo bhi hai. Haan, aur jahan bhi hai to normally Bangalore wala hai to wo jo camp kafi dur mein hai, ab to kafi happening ho gaya hai. लेकिन नॉट बीइंग इन अ मेट्रो समटाइम्स इज अ डिसएडवांटेज एंड समटाइम्स एडवांटेज आल्सो, क्योंकि आपको अच्छा कैंपस चाहिए, बड़ा चाहिए और हरियाली चाहिए, तो कभी कभी दूर बनाना एडवांटेजियस होता है इंस्टीट्यूट के लिए. वो नालंदा टाइप, गुरुकुल टाइप से, कि आश्रम में जाके आप पढ़ रहे हो टाइप से. इनफैक्ट एनीवे कंटिन्यू फॉर योर केस, आई विल टेल यू अ गुड बेटर वन मोर आंसर, नॉट अ बेटर आई शुड से, बिकॉज़ यू डिडंट क्वालीफाई जेईई, राइट? So this is the best qualified JE. अरे qualify मतलब final qualification नहीं बोलते. ठीक है. Let's say you didn't qualify, right? तो मैं थोड़ा दुख हुआ. ये you know it's an appeasement for yourself, क्योंकि IIT के लोग आगे चल के IIM जाते ही हैं. मैंने bypass कर दिया पूरा. शुरू से ही पढ़ोगे. और like और then IIM Rohtak is one of the few IIMs which offer this integrated course, right? So it's getting you know to that trajectory only at the very beginning, right? only two colleges offer this privilege to have such a. aur kaun sa bola tha tumne? Indore. yeah so Rohtak ka phir edge hai, Delhi ke paas hai, right? Haan. Indore is like Delhi ka edge hai, kahan kya pata. Aur har isi pe add karna chahunga Vishal, हर इंसान का और हर इंस्टीट्यूशन का या स्टार्टअप का एक अपना अपना एडवांटेज होता है. हम लोग नॉर्मली उसकी वीकनेसेस को सब जानते हैं, स्ट्रेंथ. जैसे रोहतक का तो बता दिया, बट इंदौर भी मिडल ऑफ इंडिया में, सेंटर ऑफ इंडिया में है, तो उनका एक तरह से डिसएडवांटेज है. न पास में दिल्ली, न पास में बॉम्बे, सब कुछ दूर दूर है. लेकिन न बैंगलोर जो भी इंडिया की मेजर सिटीज, बट दैट इज वाई इंदौर हैज बिकम अ मेजर हब फॉर मेनी इंडस्ट्रीज. मध्य प्रदेश में बहुत सारी इंडस्ट्री सेटअप हो गए, तो IIM इंदौर भी है, फिर वहाँ पे एक ट्रिपल IIT खुल गया, बहुत सारी IIT भी शायद खुला गया. तो वो एक बहुत बड़ा एडवांटेज आपको, हर इंसान को अपना देखना पड़ेगा कि वीकनेसेस तो हम लोग को पूरा दुनिया बताता है, हर दिन हम लोग को सब लोग बताते रहता है कि तुम्हारे में क्या खराबी है, क्या वीकनेस है, बट अपने स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है. तो चाहे वो IIM रोहतक हो, चाहे इंदौर हो, चाहे इवन IIM जम्मू हो, IIM संबलपुर हो, या किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए उसको वीकनेस को स्ट्रेंथ के रूप में भी आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है. दुनिया की नजर में वीकनेस है, बट आपके नजर में वो स्ट्रेंथ बनके निकल आएगा. दैट्स जस्ट अ पॉइंट ऑफ व्यू. यस सजल, यू हैव अ कमेंट क्वेश्चन. व्हाई आर यू चूजिंग फॉर एन इंटीग्रेटेड प्रोग्राम? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अदर ऑप्शंस दैट आई हैव इज इंजीनियरिंग or pursuing a degree from Delhi University, or this one. And getting a degree from IIM, this is first, is like feather on your cap. And this particular course is very much aligned to my interests, like data science driven decision making capabilities, particularly in the department of finance or computational analytics. So if I try to specialize during my MBA, then I would pursue that. And I would be groomed through a rich, diverse set of peers, particularly aligned for
developing business environments guided by really great giant, really great minds who are professors here, and the special curriculum that grooms from a very childhood level for that business environment. Sure. How do you handle stress? I'm good at handling stress, and this has evolved over time. I would give you why it has evolved, because I would give you some references and how it has evolved and why it has evolved. And when I was around class 8, 9, I had some fights. Example, some tournaments like argumentative fights. Now, I am very brainstorming kind of person, I debate a lot. So now I have very acceptance towards opposite's point of view. I don't take stress. Like in the times of COVID, I didn't feel any kind of a stress throughout this time, because I had so many online interactions, experiences, taking up courses like course from IIT Kharagpur. I also pursued a course from JNU about Srimad Bhagavad Gita. I also pursued online lectures from Indian School of Business, Hyderabad. And I completed all these courses. So I have good emotional intelligence developed in myself as a soft skill. And why it came to me is, again, from Srimad Bhagavad Gita, which I pursued during this COVID times. There is concept of titiksha. There is a slope called Sukhe Dukhe Same Kritva Lava Labho Jaya Jayo. Sukh Dukh Me Saman Rehna Labho Ya Alabho, be the same, be resilient, be the same. So this is what I try to pursue and handle the stress. Nandan, you wanted to ask a question? Yes, sir. I would like Mr. Neeraj Sharma, sir, also to join me. What Mr. Prince was telling, he is putting an argument in the negative. I'm telling in my perspective, as he is putting in the negative perspective, like he didn't got the option in the IIT. So the reason he's getting into IIM, is that the correct way to explain, or is his options, or he is thinking as a choice? इसमें एक चीज ऐड करना चाहूँगा व्हाट नंदन ने सेड. Rather than criticizing or degrading any other institution or anything, speak about positive aspects. मैं इसमें जॉब के बारे में बोलना चाहूँगा. कई बार लोग पिछली कंपनी के बारे में पूछा जाता है तो बोल देते हैं कि खराब था, ये था, इस वजह से मैं छोड़ रहा हूँ. वो बहुत ही नेगेटिव होता है. तो यू कैन ऑल्सो फ्रेम योर आंसर्स इन अ सच अ वे कि आपके जो भी पास्ट फेलियर्स रहे हैं वो नेगेटिव नहीं दिखने चाहिए. इट वॉज अ फेलियर, एक्सेप्ट इट, बट आई एम रेडी टू मूव अहेड. आई हैव प्रिपेयर्ड माई सेल्फ फॉर अ नेक्स्ट हार्डर जर्नी. सो इन दैट वे यू कैन फ्रेम योर आंसर्स. Okay. Anyone want to ask any other question? Chaurav sir ne koi question nahi pucha. Puchega. Ye question aapko zarur aayega, Prince. COVID ke upar koi na koi question aayega. Aur I think so aapko achhe se prepare kar lena hai. Wish you all the best for that. Aur COVID ke liye ye aa sakta hai ki how do you think COVID has impacted the education system of India, or how do you think COVID will have an impact on the 5-year course which you are doing? Let's say agle 4 saal tak ya 2 saal tak matlab hame waise hi padhna hai, kya kehte hain, internet ke through padhna hai hame. So how do you think, kyunki IIMs or IITs are known for their in-house matlab Vishal would know better, in-house jo network hota hai, residential learning, peer learning जो पॉइंट होता है, लेकिन यहाँ पे पीयर लर्निंग हो नहीं पाएगा जस्ट इन केस आपका 2 साल सिर्फ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में चला जाएगा. सो यू डोंट हैव टू गिव मी एन आंसर, आई जस्ट वांट टू टेल यू कि इस टाइप का कुछ क्वेश्चन आ सकता है. विश यू ऑल द बेस्ट. करेक्ट. और तुमने एक और गीता का नाम लिया, उस पे भी आ सकता है कि कृष्ण ने जो महाभारत में किया सही किया क्या गलत किया है क्वेश्चन. ओके. आई थिंक ही वाज द रीजन व्हाई Mahabharat happened,
and he was the person who finally successfully executed it. Uh-huh. So okay. I think what he did was right. So like aaj ka topic se bhi puch lete hain. You know about Parle Ji, right? Yes, sir. This is a very famous biscuit. The very basic Parle Ji has been sold for rupees 5 for a long, long time. Yeah. How do you think they survived? The very, very frugal aspect of the of that biscuit, and some of the things that that made it survive was example is that it was used as a in a film. The term Parle Ji was used in a film for comedy sense. And some other aspect that I see is the marketing strategies were really great. Aur answer nahi aa raha hai iska. Theek hai, I'm just saying ki Parle Ji to maine ek example diya, I mean in current context also something like this odd one can, you know, just bounce back on you. I mean, it can just be bounced. Nandan, yes. Yes, sir. I would like to tell two things. Like as Saurabh sir told about a scenario where you are being into an COVID scenario. Think as it as an empathy, not in sympathy. Empathy is in a sense you are being there and you are facing a problem and you're facing that scenario and how are the things you are going to think about those things. What Saurabh sir told as in situation and what Vishal sir told as in situation as in Parle Ji, think of your employee in Parle Ji and what are the strategies they have did in the 1995 as in as you told as a marketing strategy and what are the things they have did to go into deep of the village. What are their market in depth of market things. Think of these scenarios as Parle Ji is a brand, how they make money. Think of as an empathic manner, not in sympathetic manner. I want to explain this. Yeah. And I think this question also comes very much this time, sympathy or empathy. Choose empathy. You can find reasons why you chose empathy. Even if you don't believe in that fully, या जो भी है at least favor empathy, ठीक है ना, वो थोड़ा सा अच्छा लगता है सुनने में, वही सुनना चाहते हैं लोग, ये भी है market demand है. मैंने resume design किया, उसको एक बार देख ले, मैं share कर दूँ screen एक बार. Screen okay कर दो, चलो एक मिनट को मुझे ये देना होगा तुम्हें. Allow to share. You can share now. Resume तो उन्होंने देख लिया होगा, I guess, right? नहीं नहीं अभी नहीं देखा. नहीं देखा? दिख रहा है? दिख रहा है. CGPA 10. 10th में. मतलब क्या? 100 on 100? 95 plus होता है वो according to old series. Okay. अच्छा तो they use CGP only. हाँ. Okay. Even 96 और 99 सबको 10 CGP है. हाँ नहीं नहीं वो तो मैं समझ गया. I think usually colleges में follow होता है ये 90 to 100 is 100. हाँ. Kind of. हाँ. 10 CGP. फिर मैंने ये कुछ language proficiency add किया. This is अभी recently किया ये सब. ये JNU से किया था, ये लास्ट ईयर का कैंप था. क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है ना? फिर है ये. एनीवन एल्स वांट टू कमेंट प्लीज फील फ्री. सर्टिफिकेट्स एज अ तबला प्लेयर प्राचीन कलाकृति चंडीगढ़. देखो एक चीज मुझे दिख रहा है, आई हैव क्लियर जेई मेंस, एवरीवेयर एल्स यू रोट इन पॉइंट फॉर्मेट राइट, हियर आल्सो राइट लाइक क्लियर्ड जेई मेंस. प्लीज डोंट यूज आई हैव. Yeah, I have लिखने की जरूरत नहीं है और I have लिखो तो हर जगह लिखो फिर. हाँ हाँ clear J means.
मैं एडिट कर देता हूँ. फिर ये है माय इंटरेस्ट, स्टेट रैंक, ये सिस्टम लीडरशिप एज डेमोंस्ट्रेटर, मेंबर ऑफ डिपार्टमेंट, डेटा साइंस, फाइनल एग्जीबिशन. अभी इसमें कुछ कुछ चीजें ऐड करना है, लाइक एलोकेशन कंपटीशन या फिर डिबेटिंग कंपटीशन, दो चार दो तीन और दो अचीवमेंट्स और ऐड करना. और नेक्स्ट पेज उसके बाद फिर रीडिंग स्क्रिप्चर्स हाउ टू यूज. एक चीज कर सकते हैं, आई थिंक आई सी दिस टू अ लॉट ऑफ पीपल हैविंग टू कॉलम, राइट? यू नो देयर इज अ माइनर कॉलम एंड अ मेजर कॉलम, राइट? आई थिंक माइनर कॉलम में ऊपर में इफ यू गो टू वेरी टॉप इसको यहां पे फोन नंबर फर्स्ट पार्ट इज ओके, ये ठीक है, बट अदर देन दैट यू नो लाइक लैंग्वेजेस तक ठीक है, आई थिंक मे बी स्किल भी ठीक है, बट आई गेस बाकी सब को यू कैन प्रीटी मच गो एज अ यू नो इंटरेस्ट एंड ऑल यहां पे राइट कैन थिंक. या आई मीन आई डोंट नो अदर्स अदर्स आई मीन निकमेट आई थिंक मैटर नहीं करेगा. मेरे को एक एक क्वेश्चन पूछना है यहां पे, स्क्रॉल अप अ बिट, जो ये थोड़ा सा नीचे जो स्किल्स वाला सेक्शन यहां पे लेफ्ट साइड में आता है, ये इसमें ये बैरोमीटर, ये क्या, ये कौन सा मीटर साइन है इसमें, ये व्हाट इज, रैंडम है, इज इट रियली रिक्वायर्ड, मतलब मैं हटा भी सकता हूं या फिर आई कैन, ये कोई टूल यूज करके बनाया गया? हां वेबसाइट. अच्छा अच्छा, मे आई नो द वेबसाइट? नोवो रिज्यूमे. ओके ओके, मुझे ये थोड़ा सा नई चीज लग रही है, पता नहीं है, आई डोंट नो वेदर इट्स गुड और बैड, पर हां अपना एक स्केल को रीडिफाइन करना, से मे बी स्ट्रांग, वेरी स्ट्रांग काइंड ऑफ आई डोंट नो बैरोमीटर थोड़ा सा. ठीक है तो क्या नीरज, आई कुड नॉट गेट, क्या आपको डिफरेंट लग रहा है या बैरोमीटर नहीं, मेरे को ये खुद से अपना एक पैमाना घोषित कर देना कि मैं ये हूँ इतना हूँ, तो वो थोड़ा सा मुझे अजीब लग रहा है कि बता देना कि मेरे में है कुछ इतना और इतना कम ही है या इतना ज्यादा है. ओके, तो मैं ये बैरोमीटर हटा सकता हूँ, मतलब ये आपकी सेल्फ असेस, ये काइंड ऑफ सेल्फ असेसमेंट है, मुझे ऐसा वो ऑप्शन है यार, अगर आप प्रूफ कर दोगे तो हटाने की जरूरत नहीं है, अगर नहीं प्रूफ कर पाओगे तो हटा दो. आपने इतना हाई रेट किया अपने आप को, और क्योंकि सेल्फ असेसमेंट भी एक इम्पोर्टेंट चीज है, बहुत बार हम लोग को अपना खुद का असेसमेंट ठीक से आता नहीं कि हमारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, वीक पॉइंट है, तो फैक्ट कि आपने सेल्फ असेसमेंट किया है और इंटरव्यू में आपने सेल्फ असेसमेंट में आपने वहां पे, क्योंकि वो तो कम्युनिकेशन पे आपको जज करेंगे, आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग के भी कुछ कुछ हो सकता दे, तो आपके इमोशनल, तो इन चीजों को जो इंटरव्यू के जो पैनल है वो आपको असेस कर ही रहा है, इंटरव्यू हो ही रहा है असेस होने के लिए, तो वो देखिएगा कि उनका जो असेसमेंट है और आपने जो सेल्फ असेसमेंट किया अगर काफी सिमिलर है तो दे विल ऑल्सो वैल्यू यू कि इस बंदे का सेल्फ असेसमेंट अच्छा है, कि ही नोज हिमसेल्फ कि उसके क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट है क्या वीक पॉइंट है. वीक पॉइंट तो नॉर्मली लोग जरूरत नहीं होता है देने का सीवी में, लेकिन मुझे पर्सनली अच्छा लगा ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन. ओके, वो हटा के जो भी करना है कर सकते हैं, वो अलाउड है. ठीक है, एक्चुअली मैं एक और सलाह दूंगा, मैं बहुत अच्छा लगता है तो करो. बाकी लोग का सारा सलाह रिजेक्ट कर दो. यस सजल. Okay, ये ना रिज्यूमे आपका दो पेज का आ रहा है ना, प्लीज कट इट टू वन. हाँ ट्राई करता हूँ. आई आल्सो एग्री टू दिस, एग्री पेज का रहता है थोड़ा तो. अभी इसमें बहुत सारे एडिटिंग करना है, जैसे यहाँ पे CGPA लिखा है क्लास 10, इसको कट करके यहाँ साइड में राइट हैंड साइड पे लाना है, और इन सब को क्रॉप करना है, अभी बहुत सारे एडिटिंग करना है इसमें. हाँ नहीं, बट आई थिंक ये सेजल ने जो पॉइंट बोला ना, एक पेज वाला. हाँ एक पेज में, एक पेज में खत्म करो, बिकॉज दो कॉलम ऑलरेडी यूज कर रहे हो, थोड़ा सा फॉन्ट ऊपर नीचे करके ये वो करके. यस सर.
और इस एज में इतना एक्सपीरियंस नहीं है कि आपको दो तीन पेज, मतलब बड़े बड़े लोग जिनके पास 15 साल का एक्सपीरियंस है वो लोग एक पेज में कर लेते हैं, तो आपको एक पेज में कवर करना वो भी एक उनके लिए क्राइटेरिया कि आप एक पेज में क्यों नहीं कवर पा रहे हो अपने सीवी को। पुराने जमाने में होता था लोग लंबे लंबे सीवी बनाते थे, दो पेज तीन पेज, अब वो ट्रेंड हो गया वन पेज एंड मैक्स टू पेज, लेकिन वन पेज प्रिफर्ड होता है, बड़े बड़े लोग वन पेज बना लेते हैं। And one more thing, वो चीजें eliminate करना resume में जिनके बारे में आप ज्यादा बात करना चाहते हो, क्योंकि sometimes हम resume में इतना कुछ mention कर देते हैं कि हमारे पास conversation करने के topics नहीं बचते हैं। So अपनी strengths बहुत ज्यादा आप अपने खुद से बताना in your communication, try that. अगर मैंने गलत बोला तो maybe someone can correct. नहीं, I think ठीक है वो, क्योंकि सारे लोग सब कुछ नहीं पूछेंगे ना, maybe this can be used as a later criteria. ये एक research paper जैसा भी मान सकते हो कि जहाँ पे पूरा summary लिख दिया है तुमने, फिर उसके बारे में लोग बात करें। Actually एक और चीज है, अगर resume के बारे में ही पूरा बात होता रहेगा ना तो बाकी इधर उधर का question नहीं आएगा, you will be saved actually from like Parle ji kind of questions. capture if I tumhare bare mein hi baat hoga, it will be fully you centric kind of center like point ko capture acche se karna hoga resume ke har ek point. theek hai sir, anyone else want to have a comment or prince tumne aadha ghanta le liya hai hamara aur agar nahi hua nahi to fir bahut maar khaoge. ओके सर, मैंने कोशिश बहुत किया, अभी आगे दो दिन मैं मिरर के सामने खड़े हो गए। क्वेश्चन और है फिर, ये हमारा क्वेश्चन है, अगर नहीं हुआ तो क्या करोगे? नहीं हुआ तो फिर वापस से पढ़ना है, पढ़ने बैठ जाना है, अभी भी पढ़ना है। ये क्वेश्चन इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है, इफ यू आर नॉट शॉर्टलिस्टेड देन व्हाट? हाँ, will you again sit for a year, कुछ इस तरीके से no. जैसे रोडीज में पूछते हैं ना, इस साल नहीं हुआ तो क्या अगले साल फिर आओगे? नहीं, वो पिछला वाला आया उसको बोलता है फिर आ गया तो नहीं, no I would not try for next year because I already have taken 1 year gap and IIM Indore exam is on the 7th of September in the future, so I am hopeful for that. And also I have other options, like I've cleared JEE mains, so maybe NIT or maybe Delhi University as my safe options. Just ensure when you are saying this, you don't sound very arrogant. Gap wala baat mat bolo ki maine ek gap le liya, main dusra gap nahi le sakta. Seedha bolo ki I don't want to lose my opportunity cost. Agar yahan nahi hoga to kahin aur chala jaunga. Seedha विशाल, तुमसे पूछा गया था कि अगर आईआईटी में नहीं हुआ इसमें तो क्या करोगे? आईआईटी में कहाँ होता है एग्जाम? आईआईटी तो रिटन एग्जाम है अभी तक पता नहीं, हम लोगों ने तो दिया ही नहीं है कभी। आईआईटी रिटन ही है, इसीलिए बच जाता है बहुत लोग, या हो भी जाता है बहुत लोगों का। थैंक यू। वन सजेशन प्रिंस, रादर देन स्टैंडिंग एंड स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ मिरर, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आस्क समवन टू क्रिएट अ वीडियो और या फिर सामने कैमरा खुद से रख के भी बना सकते हो एंड वॉच दैट, उससे जो बेनिफिट मिलेगा ना, इम्प्रूव करने का जो मौका मिलेगा वो बहुत ज्यादा होता है मिरर की बजाय। मैंने दोनों चीज काफी ट्राई की है, वीडियो से आप ज्यादा लर्निंग कर सकते हो और इम्प्रूव कर सकते हो। एक और चीज बोलूंगा मैं जो अभी कोविड के टाइम पे बहुत वैलिड है, अभी क्या है ना कि आई कॉन्टेक्ट नाम का कोई चीज बचा नहीं, ठीक है? Where should you see? I have to look in the camera. You should look in the camera, yes. Or as far as possible, look in the camera rather than looking at people. Because उससे तुम्हारी eyesight नीचे चली जाएगी थोड़ी सी कैमरा से, वो थोड़ा देख लेना, क्योंकि वो सामने वाले को वही इंप्रेशन देता है ना, जस्ट लाइक आई कॉन्टेक्ट, राइट? चलो ठीक है, थैंक यू सर। तो ये कर लो, शेयर कर लो। ओके, तो चलो प्रिंस, तुमसे और तुम्हारा एक क्वेश्चन का और इलैबोरेट लेते हैं लोगों से पार्ले जी के बारे में। अच्छा, नमन वांट टू से समथिंग? ओके नमन, यस सर। एक चीज मुझे पिन पॉइंट लगा कि अगर कोई क्वेश्चन पूछता है कि क्या ऑप्शन, कि क्या है,
इंस्टीट्यूशंस का नाम मेंशन करना मेरे को नहीं लगता है कि एक एडवांटेजेस या फिर मतलब एक अच्छा चीज रहेगा कि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी है, आईआईटी खड़गपुर है. ये एक ऐसा सिचुएशन हो गया कि मैं हार्वर्ड का इंटरव्यू में बैठा हूँ और वहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ कि अगर नहीं होगा तो मैं वॉर्टन में जाऊँगा, नहीं होगा तो शिकागो में जाऊँगा. तो ये मेरे को लगता है ये भी हो सकता है ना कि मोस्टली उन लोगों को ये दिखाओ कि सबसे ज्यादा तुम आई एम रोहतक में इंटरेस्टेड हो, ना कि दूसरा ऑप्शन को छोड़ के. और अगर पूछता है कि क्या होता है, बोलता आई हैव मेनी अदर ऑप्शंस सच एज इंजीनियरिंग और डूइंग समथिंग व्हिच कंपेयर्स द इंटरडिसिप्लिनरी पाथ ऑफ फाइनेंस और बिजनेस एंड डेटा साइंस लाइक दैट. नहीं, आई गेस बाकी लोग भी ऐड कर ले, नाम लेने में दिक्कत नहीं है, बट डोंट डीमीन, आई मीन लाइक ऐसा नहीं कि मतलब पूरा डॉन जैसा भी नहीं बोलना है, बट ऐसा भी नहीं बोलना है कि यू नो लाइक मतलब भीख भी नहीं मांगना है. दोनों का थोड़ा ये बीच में बैलेंस करना पड़ेगा. ठीक है कि हाँ आप देंगे तो ठीक है, नहीं देंगे तो फिर आई लुक फॉर अदर ऑप्शंस. ये वो अभी आगे और एग्जाम है, ये है वो है, वैसा कुछ आई एल से. एक्चुअली देखो ये है ना, बहुत सारा आई थिंक हम लोग इतना सलाह दे रहे हैं, कोई भी सिल्वर बुलेट नहीं है इसमें से. एक और सलाह, लास्ट सलाह देता हूँ ये. हम सारे लोगों की बात यू कैन फील फ्री टू रिजेक्ट इफ इट डजंट मेक यू फील गुड. ठीक है, तो ये एक चीज भी है, क्योंकि सिर्फ सलाह सुन के इफ यू स्टार्ट डूइंग थिंग्स ना, तो थोड़ा सा तुम्हारा ओरिजिनलिटी में दाग लग जाएगा. और बहुत ज्यादा दाग नहीं लगा सकते, थोड़ा मोटा ठीक है, वो थोड़ा सा ये तुम्हें डिसाइड करना है कि कितना एडवाइस लेना है. तो अभी हमने जैसे 50 एडवाइस दे दिया, राइट? 50 में से फील फ्री टू रिजेक्ट आधा एडवाइस या पूरा एडवाइस या जो भी है. एक क्वेश्चन था सर मेरी तरफ से कि व्हेन आई वाज आस्क्ड, मैंने आईआईएम रांची के प्रोफेसर से एक बात किया फोन पे, तो उन्होंने बोला कि व्हेन यू आंसर व्हाई आई वांट टू ज्वाइन आईआईएम, ट्राई टू फर्स्ट फिगर आउट कि व्हाई इज देयर नीड फॉर ए कोर्स लाइक इंटीग्रेटेड एमबीए इन द फर्स्ट प्लेस. उन्होंने कैसा रिगरस रिसर्च किया था बिफोर डिजाइनिंग द करिकुलम, the inception of the course itself. ये क्यों आया? तो मैंने ये research internet पे किया कि why was this course designed, plan क्यों हुआ, integrated MBA क्यों इसका demand आया? आप लोगों के perspective में क्या हो सकता है? दो ही colleges offer करते हैं. That should be your reason to join IIM this course. ये एक होता है, एक और we did work on that also कि जिसका जहाँ का सपना है वो campus उनको एक बार घुमा दो, ताकि वो ये जो एसओपी लिखेंगे या एसओपी बोलेंगे ना, व्हाई यू वांट टू कम टू आईएम रोहतक, यू कैन कोट कि यू नो वंस अपॉन अ टाइम आई केम टू आईएम रोहतक यू नो ऑन सच एंड सच इवेंट, ये है ब्ला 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 एंड आई लाइक्ड इट सो मच, द वाइब्रेंट एनर्जी, ये वो ये यू नो द ऑरा द ग्लैमर दैट. उसी दिन मैंने डिसाइड कर दिया कि जाना है तो आईएम रोहतक जाना है, नहीं तो कहीं नहीं जाना है. तो ना शादी करूंगा तो इसी से करूंगा, तो कुआरा मर जाऊंगा ऐसा कुछ. दिस आल्सो कैन बिकम अ वेरी गुड, बट आई थिंक अब टाइम नहीं है उसका आई गेस, बट वो भी एक चीज है. तो जो तुमने रिसर्च वाला चीज बोला ना, इट्स वेरी सिमिलर टू दिस एक्सपीरियंस. सो नाउ यू आर डूइंग मोर ऑफ अ ऑनलाइन रिसर्च, ऑफलाइन रिसर्च भी कर पाते ना, तो दैट मेक थिंग्स स्ट्रॉन्गर. तो विशाल आपका वाला एग्जांपल लेकर तो फिर मैं एमिटी में पढ़ रहा होता, क्योंकि एमिटी का कैंपस काफी वाइब्रेंट है, तभी मैं गया. वो नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन अगर आप एमिटी में इंटरव्यू देते और आईएम अहमदाबाद में भी इंटरव्यू देते और वहां पे आप एक लाइन ये बोलते कि मैं अहमदाबाद एक बार आया था और मुझे यहाँ का बहुत अच्छा, हर जगह बोलना आपको बेसिकली, दिस इज बेसिकली कि हर लड़की को यही बोलना है कि तुमसे खूबसूरत लड़की मैंने देखी नहीं, तो देयर इज अ फेयर चांस कि सारी मिल जाए आपको या जो भी है, मतलब उस सेंस में बोल रहा हूँ. नहीं नहीं, बिल्कुल सही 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 पॉइंट है कि हर जो पहले ही बोला था मैंने कि हर इंस्टीट्यूट की अपनी अपनी यूएसपी है और उसको जानना है, पहचानना है और सामने वाले को
वही चीज बताना है, और चाहे वो लड़की के केस में चाहे इंस्टीट्यूट के केस में, झूठ नहीं बोलना है बट सामने वाले की बेस्ट चीजों को देखना है और उसको बताना है कि हाँ तुम में ये खास है. Honestly, this is the sales strategy also, and I think others can add. ये जो बड़ा बड़ा शोरूम होता है लुई विटॉन रोलेक्स एंड ऑल, आप देखेंगे एकदम चिक-चिक होता है. एप्पल, एप्पल का शोरूम, एक गंदगी नहीं दिखेगा आपको किसी कोने में. वो उनका सेल्स स्ट्रैटेजी है, मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है, ठीक है. उसी तरह ये आईएम या इनफैक्ट अमेठी वाले आपको जीडीपीआई के लिए बुलाएंगे या फाइनल यू नो एक राउंड बुलाएंगे कि आपको इतना मुग्ध कर दे कि आपको लगा है ले लो यार एडमिशन सब कुछ अच्छा है, अब दूसरा जगह जाने ही नहीं है. अब शादी में भी यही होता है ना, अब दो चार लड़की देखा, अब किसी लड़की के घर गए वहाँ सब कुछ अच्छा लग रहा है, अब लगे क्या यार अब और चार जगह जाएंगे, इतना हेडेक है, ये है वो है, बहुत हेडेक होगा, चलो शादी फिक्स करो यहाँ पे. तो लेजीनेस इज द पर्पस ऑफ लाइफ एंड वी कैन लेवरेज लेजीनेस टू सेल. सौरव क्या बोलते हो? मैं सब सुना पर मुझे समझ में नहीं आया. लेजीनेस इज द पर्पस ऑफ लाइफ बट नहीं नहीं मैं बोल रहा हूँ ना कि लोग इतने आलसी है ना कि दूसरा ऑप्शन सीख नहीं करेंगे अगर उनको वो ऑप्शन बहुत अच्छा लग गया तो. ये है कहने का मतलब. हाँ, और वो भी है ना, वो फोमो वाला कॉन्सेप्ट इसमें भी है, फेयर ऑफ मिसिंग आउट. अब आपको शादी करना है, आपको लड़की मिली, अब वो लड़की मान लीजिए 10 में से 7 नंबर है इन टर्म्स ऑफ क्या कहते हैं खूबसूरती, पर आपको पता है आप 10 में से 3 हो इन टर्म्स ऑफ खूबसूरती. तो आपको लग रहा है कि यार मैं इसको रिजेक्ट करूंगा. तो पता चला अगली वाली 5 नंबर की हुई तो गड़बड़ हो जाएगा. अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी है, पता नहीं कब मिलेगा. एक बहुत ही फेमस एल्गोरिथम की एक बहुत फेमस प्रॉब्लम है जिसको बोलते हैं सेक्रेटरी प्रॉब्लम. आप गूगल करेंगे तो आपको मिल जाएगा वो. वो ऑप्टिमल स्टॉपिंग थ्योरी के ऊपर काम करती है. अप्लाइड प्रोबेबिलिटी और स्टेटिस्टिक्स के अराउंड डिजाइंड है वो पूरी थ्योरी. उसमें मैरिज प्रॉब्लम, ठीक है, और ये जो जितनी भी आप बातें कर रहे हैं वो सारी कवर होती है. और उसमें जो निकल के आता है वो 36 के अराउंड आता है, 36% के अराउंड, ठीक है, कि आपके पास अगर मतलब आपको पता है कि मेरे पास 100 ऑप्शन हैं तो 36वीं को जाके सेलेक्ट कर लो अगर पहली 35 आपने रिजेक्ट किए हैं तो. वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है पढ़ने के लिए अगर किसी का मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट है तो. सही बात है, ठीक है. तो प्रिंस, जो तुमसे मैंने क्वेश्चन पूछा था पार्ले जी वाला, 5 रुपए वाला, लेट्स हियर फ्रॉम एवरीवन. वो प्राइसिंग पे ही थोड़ा सा हमारा टॉपिक भी है आज. तो अतुल सर आप क्या बोलते हैं 5 रुपए? अच्छा सौरभ अंटू से, हाँ बताओ सौरभ, 5 रुपए एक बार रिपीट कर दीजिए. तो क्वेश्चन इज की पार्ले जी 5 रुपए में इतने साल डिकेट्स कैसे चला लिया उसने? रिसेशन आया, ये आया, वो आया, बट 5 रुपए का 5 रुपए ही रह गया द बेसिक बिस्किट. जितना मुझे पता है उसका जो साइज है वो छोटा होते गया. 5 रुपए रहा तो इन्फ्लेशन के साथ उसने प्राइस नहीं बढ़ाया. मतलब ये बहुत अच्छा केस स्टडी है ये. बट उसने अपना वॉल्यूम छोटा कर दिया. So, सही बात है, ये फैक्ट है. लेकिन अब इस फैक्ट को ही एनालाइज करते हैं कि ये जो साइज छोटा किया, जो साइज स्मॉलर करता गया और या प्राइस बढ़ाना, दोनों में से उन्होंने चूज किया साइज घटाना रादर देन प्राइस बढ़ाना. ये क्यों किया? मतलब ये आखिर ह्यूमन साइकोलॉजी कैसे काम करता है? I mean, it's price sensitive market, जो हम लोग इंडिया को बोलते हैं, so India is not value sensitive market that way, isn't it? That way. क्या बोलते हो सर? इसका आंसर बहुत सिंपल है. उन्होंने क्यों किया? बिकॉज वो 5 रुपए का जब पार्ले जी जब बेचते थे, लेट्स से वो 100 ग्राम बेचते थे, तब भी वो उसमें 1 भी रुपए नहीं कमाते थे. दैट वॉज ओनली देयर मार्केटिंग. जैसे फॉर एग्जाम्पल बोला जाता है ना कि जो मैकडॉनल्ड्स में जो आलू टिक्की बर्गर मिलता है जो 30 रुपए का मिलता था, उसमें वो कुछ नहीं कमाते थे, वो पेप्सी और फ्रेंच फ्राइज और बाकी सारे चीजों से कमाते हैं. तो वही मॉडल था, वो 5 रुपए में तब भी नहीं कमाते थे तो वो 6 रुपए क्यों करेंगे? जब बंदा 5 ही रुपए में 10-20 साल से बेच रहा था और वो 1 भी रुपए नहीं कमाया तो 6 रुपए करके वो कोई लॉजिक नहीं बनता है. तो उन्होंने साइज छोटा कर दिया और कस्टमर तो इनफैक्ट चू होते हैं. With all due respect, मतलब हम लोग भी कस्टमर हैं और as a brand owner and as a customer, मुझे पता है कि कहीं पे मैं पढ़ रहा था कि 80% चीजें जो हम खरीदते हैं वो कभी हम यूज ही नहीं करते हैं. तो which is a fact. आज मैंने ये आईफोन बोल रहा हूँ, ये ईयरफोन खरीदा है और ये 4 दिन बाद वो ऐसी कहीं साइड में पड़ा होगा. तो वही फैक्ट है. तो उसको कभी जरूरत नहीं था कि वो 5 का 6 रुपया करे.
क्योंकि वो कमाता वैसे भी दूसरे पार्ले जी के प्रोडक्ट से है, चाहे वो दूसरे बिस्किट्स हो, प्रीमियम बिस्किट्स हो, चॉकलेट बिस्किट्स हो, या चिप्स हो, या जो भी व्हाटएवर जो भी हो. सो आई थिंक ये रीजन था, उसको जरूरत नहीं था बढ़ाने का. नीरज, यू हैव एनी कमेंट ऑन दिस? ये ह्यूमन साइकोलॉजी वाइज या कस्टमर साइकोलॉजी वाइज? सर, पार्ले जी ने जो ग्रास रूट लेवल पे इमोशंस को टच किया है ना थ्रू दिस पर्टिकुलर जो भी एक उनका ब्रांड है, ब्रिटानिया, किसका, ब्रिटानिया का ही है ना शायद, अच्छा पार्ले का ही है, सॉरी. तो वो बहुत बड़ा एक अपने आप में उनको, बाकी फिर जो एडवर्टीजमेंट में पैसा खर्चना था, जो बाकी दूसरे मीडिया पे पैसा खर्च करना था, मेरे को तो लगता है कि वहां से वो बचा के उन्होंने, बेशक इसको बराबर में बेचा या बेशक कम में बेचा, ज्यादा में बेचा, मुझे तो लगता है कि वो सबसे ज्यादा काम किया है. अभी लॉकडाउन के टाइम पे भी अगर किसी को गरीबों में कुछ बांटना है तो पार्ले जी बट रहा है, ठीक है. तो वो एक ऐसा, हर इमोशन एंगल, कहीं बाढ़ आ गई है, तूफान आ गया है, ठीक है, कहीं पे भूकंप आ गया है, वहां पे पार्ले जी बट रहा है. तो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पे हर बार हिट करता है और लोगों के दिलों में बस जाता है. तो वो प्राइस में अगर उन्होंने कमी रखी तो मैं कहूंगा कि उनका मार्केटिंग बजट सेव हो गया. करेक्ट. और एक ब्रांडेड प्रोडक्ट ₹5 में, जो बाकी जो उनके कॉम्पिटिटर्स होंगे वो ब्रांडेड तो नहीं होंगे एटलीस्ट, मतलब जो रस्क बिस्किट वगैरह आता है कुछ कुछ. अतुल सर, आपका क्या व्यू है इसमें? नहीं, काफी अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया सौरभ ने सारे पॉइंट्स, कि ज्यादा पैसा तो वो बाकी चीजों से कमाते थे, पार्ले ₹5 एडजस्टमेंट का कस्टमर को शॉप पे रुकवाने के लिए कि पार्ले जी भी साथ में ले लो, और बदले में उनके और सारी जो चीजें उनसे पैसे कमाते थे, और जो उसके साइज और उसके कमी का वो भी एक फैक्टर हो सकता है, आई डोंट नो. लेकिन कि दाम प्राइस चेंज करने की जगह पे उन्होंने उसकी वॉल्यूम क्वांटिटी चेंज कर दी की होगी, मे बी. एंड एक पार्ले जी एक ब्रांड बन गया, जेनरिक ब्रांड बन गया. बिस्कुट का मतलब पार्ले जी टाइप से, या पहले और भी थे, तो उस ब्रांड के चलते जो बाकी सारे जो प्रोडक्ट्स का भी उनको जो फायदा मिलेगा, तो पार्ले जी एक अच्छा ब्रांड बनाकर. पार्ले जी के ओरिजिनल कंपनी का नाम किसी को पता है क्या था, किस कंपनी का है पार्ले एग्रो? ये तो पार्ले एग्रो, तो उनका जो एग्रो प्रोडक्ट्स है ना, बड़ा बिजनेस वो भी है. हम लोग पार्ले जी बहुत सारे, मतलब पार्ले जी उनका बिस्किट है, फेमस ब्रांड है, मास मार्केट है, लेकिन उनके और भी प्रोडक्ट्स हैं जिनका, कि जिनमें शायद मार्जिन उनका बेटर होता है. तो मेन पॉइंट वही है मेरे ख्याल से. एक चीज मैं इसमें ऐड करना चाहूंगा, उन्होंने ₹5 का प्रोडक्ट इसीलिए भी प्राइस राइज नहीं किया होगा विशाल, क्योंकि इस ₹5 के प्राइस पॉइंट पे ना वो एक पान के खोखा में भी रख सकते थे. अदरवाइज वो अगर ₹20 का बना देते प्रोडक्ट, या कोई बड़ा साइज वाला बना देते, 200 ग्राम 300 ग्राम 400 ग्राम का निकाल देते, तो कभी पान वाला उसे रखता नहीं. तो वो पान में भी बिकता है, तो खुद सोच लीजिए कि कितने पान वाले. तो उनका डिस्ट्रीब्यूशन एकदम ग्रास रूट से लेकर एक बिग बाजार में भी हो गया, जहां पे पूरा फैमिली पैक रखा हुआ है. तो आई थिंक दिस वॉज फ्री में मार्केटिंग होगी ना, पान पे तो हर बंदा जा रहा है और उसे पार्ले जी का ₹5 का पैकेट दिख रहा है. सो बहुत स्मार्ट मार्केटिंग करी है, मतलब हम लोग को सीखना चाहिए इससे. इनफैक्ट ये प्रोडक्ट जितने होते हैं, मतलब स्टार्टअप जो प्रोडक्ट बेचता है, जैसे सौरभ तुम्हारा भी केस है कि देखो का बड़ा सा बैनर या जो भी लगा रहता है होर्डिंग, अब जो आना जाना कर रहा है वो तो क्लियर देखो का नाम दिख ही रहा है ना. अल्टीमेटली फ्रेंचाइजी तुम्हें पैसे दे रहा है, बोर्ड तुम्हारे कंपनी का लग रहा है, देखा देखी तुम्हारे कंपनी का हो रहा है, इम्पावर नहीं जो भी मतलब है ना, तुम्हें भी बेनिफिट मिल रहा है. आई थिंक ये मैं देखता रहता हूँ ये, कि ये है. और हमने भी इनफैक्ट ऐसे ही कुछ किया कि हमने सर्टिफिकेट, बड़ा बड़ा सर्टिफिकेट बांटा फ्लाइट टिकट का, कि भाई वो घर में सजा रहेगा और जीवन भर सजा रहेगा, तो हमारा लोगो तो लोग देखते रहेंगे कभी ना कभी, मतलब जब भी आना जाना करेगा, मेहमान आना जाना करेगा वगैरह वगैरह. आप तो जीडी में भी अपने लोगों की पब्लिसिटी करते रहते हैं, इसीलिए जीडी में मैं उसमें भी नहीं छोड़ा है आपने. ये दो डिवाइस से आता हूं, तो मैं समझ गया. ये वीडियो भी ऑफ करूंगा ना, एक और लोगो आ जाएगा. मैं थोड़ा मॉडरेट करता हूं अपने आप को, दो लोगों को ना दिखाओ, एक ही दिखाओ. अतुल सर, आप कुछ बोलना चाहेंगे इसमें, ये जो
हम लोग अपना लाइक प्रोडक्ट वाइज जैसे सौरव ने कहा पार्ले जी घर घर और पान दुकान में उनका पड़ा हुआ है, तो जो भी आ रहा है पान खाने सिगरेट पीने जो भी है वो एटलीस्ट पैकेट तो देख रहा है, तो वो उनके मन में घर करते जा रहा है। हाँ तो एंड दैट इज व्हाट मार्केटिंग इज ऑल अबाउट, कि कस्टमर के दिल दिमाग पे आप छा जाओ, कि कस्टमर जब सोचे बिस्किट सोचे तो पार्ले जी सोचे, और लर्निंग सोचे ट्रैवलिंग सोचे तो लर्निंग बाय ट्रैवलिंग सोचे, तो ये लोगों के कस्टमर्स के दिल और दिमाग दोनों पे इनफैक्ट आत्मा तक पहुंचने की कोशिश होती है। और आई थिंक फेयर है, अच्छा है, बड़ी बड़ी कंपनी भी यही करते हैं, चाहे कोको कोला बहुत फेमस एग्जांपल है कि जब भी हो तो कोको मतलब ठंडा माने कोको कोला या पेप्सी, तो इस तरह के जो भी बड़े बड़े मास मार्केट है उन्होंने यही किया अपनी ब्रांडिंग की, कस्टमर के ब्रेन पे एक छा दिया कि ठंडा सोचो तो कोको कोला पेप्सी सोचो, तो वो बहुत अच्छा है। तो आपका जो सेक्टर है और GD10 जो है तो मेनली तो लर्निंग ही सेशन है, ज्यादा लोग आगे ज्वाइन करते हैं कि सीखने का मौका मिलता है, मैं तो इसीलिए ज्वाइन करता हूँ कि सीखने का मौका मिलता है, तो लर्निंग वाइल ट्रैवलिंग। तो अभी ये आपके आपके पर, आपका जो लोगो है ये काफी लोगों के दिमाग में छा जाएगा, तो जब भी कोई कुछ सोचेगा कि लर्निंग करना है ट्रैवलिंग करना है तो ले चलो विशाल से बात करते हैं, विशाल शायद उनकी कंपनी कुछ करती है ऐसा। ये लोगो ही नहीं, विशाल खुद भी इतने बड़े ब्रांड बन चुके हैं। आज मुझे एक व्हाट्सएप आया कि हेलो सर, मैं विशाल सर के ग्रुप से बोल रहा हूँ। तो वो ग्रुप का नाम GD10 ना हो के मेरा नाम विशाल सर हो गया, विशाल सर ग्रुप। नहीं ये सही बात है, बहुत बार इंट्रोडक्शन लोग यही देते हैं कि विशाल GD10। अच्छा सुनकर तो अच्छा लगा, जैसे होता है पेटेंट करा लो विशाल। हाँ एक फेमस ब्रांड होता था मसाले का, MDH मसाला, बहुत बड़ा ब्रांड है, तो क्या था महाशया दी हट्टी, एक्चुअली फुल फॉर्म है बट महाशया दी हट्टी किसी को नहीं पता है, MDH सबको पता है। तो वैसे ही लर्निंग वाइल्ड ट्रैवलिंग का एक अदर ब्रांड हो गया GD10, कि लर्निंग वाइल्ड ट्रैवलिंग का एक बिजनेस है, उनका एक अलग फिलैंथ्रोपिक आर्म है GD10, तो उस तरह से विशाल GD10। करेक्ट, और जैसा मैंने बोल रहा था ना कि 5 महीने हो गए लगातार, राइट, तो परसिस्टेंस जैसा तो सर भी आप बोलते रहते हैं कि वो हर दिन जो कराया गया ना वो धीरे धीरे घर बनाता है, इसके वजह से भी ये वीक में एक बार हो रहा होता है या महीना में एक बार हो रहा होता है ना तो उतना शायद नहीं होता मतलब लोगों के दिमाग में घर, ये चीज भी है। उज्ज्वल यू हैव एनी कमेंट ऑन दिस, ये पार्ले जी वगैरह के बारे में? सर नो सर, मेरा कोई कमेंट नहीं है इसके बाद। किसी चीज का प्राइसिंग तुम्हारे हिसाब से अच्छा? चलो दूसरा एक और कोई बात कर लेते हैं, लेता हूं। मैं एक पार्ले के बारे में एक और चीज बोलना चाहूंगा, मेरे को दिमाग से निकल रहा था पार्ले का एक प्रोडक्ट है एपिफिज, उसको जिस तरह से मतलब इन्होंने मार्केट में उतारा है और फिर पॉपुलराइज किया है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी स्टोरी है अलग से पढ़ने के लिए, क्योंकि स्टार्टिंग में एपिफिज को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला था मार्केट में, लेकिन इनकी जो CEO है दैट्स अ लेडी राइट नाउ, मैं नाम भूल रहा हूँ, तो उनका लेकिन बहुत फोकस था कि नहीं ये वो प्रोडक्ट है जिसपे हम काम करेंगे तो इट विल गेन दैट ट्रैक्शन। हालांकि फर्स्ट लॉन्च में या फर्स्ट पहले कुछ फेज में प्रोडक्ट वॉज ऑल टूगेदर रिजेक्टेड, किसी को अच्छा भी नहीं लगा था, टेस्ट वाइज भी नहीं ऐसा कुछ लगा था, और लेकिन उन्होंने दोबारा से उसको रीब्रांड किया और बहुत सारी अलग से कुछ चीजें की, और वो आज वन ऑफ द हिट ड्रिंक्स है, और पार्ले की जो भी रेवेन्यूज होगा उसमें वन ऑफ द मेजर प्लेयर है, वो अपने पढ़ने वाली स्टोरी है वो भी एक, कि रिजेक्शन के बावजूद भी आप अपने जो विश्वास पे खड़े रहने वाली चीज होती है ना, नहीं ये होगा ऐसे कैसे रिजेक्ट हो गया, हमें लोगों के मुंह में बैठाना है उस टेस्ट को, भले ही पहली बार में रिजेक्ट किया है लेकिन 2-3 बार पिएंगे तो वो बियर पसंद आने लगेगी। वो वाली ऑलमोस्ट ड्रग्स वाला मॉडल फॉलो होता है हर जगह ना, ड्रग्स ने बहुत कुछ सिखाया लोगों को। वो एपिफिज की स्टोरी है वो पूरी। ये एक और ऐसा याद आता है मुझे, माउंटेन ड्यू, मोस्ट कोल्ड ड्रिंक्स वर सोल्ड एट 10 रुपीज दैट टाइम, जब ड्यू आया तो वो 6 या 7 रुपए में इंट्रोड्यूस हुआ था, और हम उस वक्त कॉलेज में हुआ करते थे,
तो है ना, वो 3 रुपए बचाने के लिए 4 रुपए बचाने के लिए सब ड्यू पीता था कि यार चलो 6 रुपया गया, चलो क्या है 6 ड्यू पीना चाहिए। फिर धीरे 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 ड्यू ने अपना मार्केट कैप्चर कर लिया कहीं ना कहीं। I don't know, I mean, initially maybe वो लोग उतना advertisement में खर्च नहीं किए होंगे, ये नहीं किए होंगे, but actually the interesting question comes कि अगर कोई startup कर रहा है, let's say initially कैसे वो price कर सकता है अपने product को, because जब volume बढ़ेगा तो it's a different game altogether and that time the pricing can be you know a volume game and things like that, right? But let's say at the day one या month one or month two, this pricing can be very very tricky for startups, I think. कि अब ये भी है कि अचानक से कुछ price करके आगे चल के बढ़ा भी नहीं सकते, घटा सकते हैं बढ़ा नहीं सकते, in a way I mean this also goes very I don't know, I mean human psychology, जैसे Indian में मैं देखता हूँ price किसी चीज का बढ़ने लगता है तो people start complaining a lot. तो सौरव से ही थोड़ा पूछते हैं, सौरव तुम्हारा experience तो बहुत हो गया इसमें, तो इनिशियली जब तुमने प्राइस किया होगा अपने चश्मे के दुकान के सारे चश्मों को, लेट्स से फर्स्ट स्टोर में या सेकंड स्टोर में या जो भी, मतलब इनिशियल लॉट का, तो व्हाट वाज आई मीन उस वक्त से अभी तक डिड यू चेंज प्राइस और हाउ डिड दैट प्राइस जर्नी हैपेंड फॉर यू? मैं ज्यादा मार्जिन्स के बारे में तो नहीं बता, मार्जिन नहीं लेकिन प्राइस चेंज हुआ है। देखिए बहुत सिंपल सी बात है, आप चश्मा एक ऐसा प्रोडक्ट है जो हम चश्मा की भी छोड़ो, मैं जनरल बात करता हूँ, लेट से मुझे ये ईयरफोन्स बेचना है तो मैं चाइना से ईयरफोन लाऊंगा 10 रुपए में या लेट से 100 रुपए में मिल रहा है, और मैं फिर उसके बाद प्राइसिंग निकालने का एक बेसिक फार्मूला होता है, मतलब कोई फार्मूला नहीं है, मतलब खुद अभी अगर मैं बनाना चाहूँ तो बहुत सिंपल सी बात है, आप 100 रुपए में ला रहे हो तो साथ आप अपने सारे खर्चे देखो और आप खर्चे से मार्जिन निकालो, मतलब खर्चे को ऐड कर दो और उसके बाद आपका लेट से 100 रुपए का लाया तो फिर मैं इसमें ट्रैवलिंग कॉस्ट जोड़ दूंगा, लेट से मैं ट्रैवलिंग कॉस्ट मेरा 20 रुपए आया, लेट से मैं 100 पीस लेके आया और मैंने 20,000 रुपए खर्च किए तो मेरा पर पीस कॉस्ट आ गया लेट से 20 रुपए, तो 20 रुपए मैंने जोड़ दिया 120 रुपए। उसके बाद मेरे कुछ खर्चे हैं, अगर मैं शॉप में रखा हूँ तो शॉप का रेंट है, बिजली बिल है, उसको मैं 30 डेज में डिवाइड कर दूंगा, और एक दिन में अगर मैं 5 पीस बेच रहा हूँ तो मैं 5 से डिवाइड कर दूंगा, तो ऐसे करके मुझे पता चल जाएगा कि मेरा खर्चा कितना है। लेट से खर्चा 100 रुपए है, 100 रुपए की खरीद है, और लेट से मैं कमाना कितना चाहता हूँ क्योंकि मेरे को ऑफिस एक्सपेंसेस देने हैं, मेरे और भी मार्केटिंग कॉस्ट है, तो मैं उस हिसाब से अपना मार्जिन लेट से 50 रुपए है तो मैं फिर 250 रुपए में बेचूंगा, और कस्टमर को कुछ डिस्काउंट चाहिए तो 10% 20% ऑफ कर दूंगा, तो यही लॉजिक होता है। और आई थिंक ये तो पता ही है इसमें कुछ, ये बहुत सिंपल लॉजिक तुमने संभाला, बट मैं इसमें ट्रिकी पार्ट बता रहा हूँ क्या हो गया। तुमने लेट से इनिशियली तुम एक अकेले इंसान थे, कभी चाइना घूमने गए, अपना घूमते घामते 100 रुपये का 100 ठो उठा के ले आए या जितने भी 10 10 ही लाए, ठीक है। अब तुम वो ट्रैवलिंग कॉस्ट लगाओगे उसमें कि मेरा तो 50,000 ट्रैवलिंग कॉस्ट लगा, तो वो मार्जिन तो आने से रहा, एज इन वो तो नहीं हो पाएगा, राइट? तो नाउ व्हाट यू विल डू इज यू विल गो एज अ प्रोजेक्टेड कॉस्ट, कि अगर मैं 10 नहीं ला के 10,000 लाता तो मेरा ऐसे ऐसे प्राइसिंग होता, ठीक है। उस वक्त तुमने प्राइसिंग कर दिया 10,000 के वॉल्यूम गेम पे, राइट? बट कुछ महीने बाद तुम्हें ये भी पता चल सकता है कि ये 10,000 नहीं, एक्चुअली ये 10 लाख में ला सकता हूँ, ठीक है। नाउ द प्राइसिंग इज डिफरेंट, आई मीन योर मार्जिन आर इंक्रीजिंग और योर मार्जिन आर डिक्रीजिंग विच एवर वे, डिपेंडिंग ऑन आई मीन वॉट यू प्रोजेक्टेड एंड वॉट हैपेंड, आई मीन एक्चुअलिटी में क्या हुआ और क्या हुआ, यहाँ पे ये ट्रिकीनेस आ जाता है। इसलिए मैं थोड़ा सा पूछ रहा था कि इनिशियली जब तुमने एक स्टोर का कॉस्ट वॉस्ट निकाला होगा लेट्स से, तो एक कॉस्ट आया होगा, एक मार्जिन ऐड किया होगा, ये किया, फिर तुमने जब और स्टोर में रेप्लिकेट करना शुरू किया तो मे बी दैट मार्जिन माइट हैव फ्लक्चुएटेड, बट डिड दैट फ्लक्चुएशन मेड यू लेट्स से रिड्यूस द प्राइस, इंक्रीज द प्राइस, स्टे नियरली द सेम, और यू एडेड वैल्यू टू दोज प्राइसेस, और जनरल लाइक व्हाट डू यू थिंक? आई मीन एंड वी कैन टेक कमेंट्स फ्रॉम अदर एंड वी कैन कंटिन्यू दिस टुमारो ऑल्सो। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, अभी मैं कॉम्प्लेक्सिटी ला रहा हूँ, ऐसा तो बड़ा सिंपल लगता है कि हाँ चलो ऐसे से कर लो। ठीक है विशाल, टू आंसर योर क्वेश्चन, ये ना बिजनेस मॉडल पे डिपेंड करता है प्राइसिंग, और
स्टार्टअप मतलब फंडेड स्टार्टअप है कि प्रॉफिटेबल स्टार्टअप है उस पर डिपेंड करता है. अगर शुरू में प्रॉफिटेबल स्टार्टअप में तो वो कुछ नहीं होगा. तो मंथ वन में मेरा ऑब्जेक्टिव था कस्टमर को बस खींच के लाना. तो मैंने तो घाटे में भी बेचा है. मुझे याद है हम पेटीएम में मैंने 100% कैशबैक पे भी बेच दिया था अपने जेब से पैसा डाल के, क्योंकि मैं उसे कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट समझ रहा था कि लोग एटलीस्ट वेबसाइट पे तो आए, वरना कोई वेबसाइट पे भी नहीं आता है. तो स्टार्टिंग में हमने कभी सोचा नहीं कि हमें कमाना है. और आज भी जब हम चश्मे देते हैं जो लो कॉस्ट चश्मे देते हैं उसमें भी हम बहुत कम कमाते हैं और हम दूसरों से कम ही प्राइस रखते हैं जो हमारे लो कॉस्ट चश्मे. जैसे एक चश्मा जो हमारा एंटी ग्लेयर लेंस है वो हम 400 रुपए का बेचते हैं. तो एंटी ग्लेयर लेंस 400 रुपए का अगर आप किसी गुप्ता ऑप्टिकल स्टोर में भी जाएंगे तो हो सकता है वो 300 का भी दे दे, लेकिन मेजॉरिटी में ये जितने लोग हैं ये सब 600, 700, 800, 900 रुपए का एक एंटी ग्लेयर, एक पेयर ऑफ एंटी ग्लेयर लेंस देते हैं डिसेंट क्वालिटी. मैं वो सेम डिसेंट से थोड़ा सा बेटर क्वालिटी दे देता हूँ 400 रुपए में. तो डिस्पाइट द फैक्ट कि मैं उनसे बेटर क्वालिटी दे रहा हूँ, लेकिन आई हैव मेंटेन्ड अ स्टैंडर्ड कि मुझे 500 रुपए में पूरा चश्मा बना के देना है, बिकॉज दैट इज माई पिच. उसके वजह से, उस पिच के वजह से हम फंडिंग लाते हैं. तो आई कैनॉट चेंज माई पिच. तो मेरा फिलोसफी और मेरा प्राइसिंग इज ड्रिवन बाय द ऑर्गेनाइजेशन गोल्स एंड फंड रेज, एंड इट इज नॉट ड्रिवन बाय प्रॉफिटेबिलिटी एंड मेनी अदर थिंग्स. सो मेरा कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग है, एंड दैट इज नॉट एप्लीकेबल फॉर एनी अदर बिजनेस. Or it might not hold true for any other business who wants to make it profitable. So ये conscious decision है जो आपको लेना है कि आपको pricing पे खेलना है, कि product पे खेलना है, कि concept पे खेलना है, कि strategy पे खेलना है. तो मैं एक चीज मतलब अभी और लोग से भी ले लेते हैं, I think 5 मिनट extra कर लेते हैं थोड़ा. कि initial let's say सौरभ तुमने अगर बोला भी ना कि ये price मैंने cashback चला दिया 100%, still एक प्राइस माइंड में डालना पड़ता है लोगों का कि आपको जो फ्री की भी चीज मिल रही है कितने की है. जैसे अगर BMW भी किसी को मिला फ्री में, एक एम्प्लॉय को भी मैंने दे दिया, एम्प्लॉय को पता है कॉस्ट प्राइस इसका लेट्स से 20 लाख है, बाजार में वो 40 लाख की बिकती है, 100% मार्जिन है जो भी है, एम्प्लॉय को पता है. बट दुनिया तो उसको ऐसी देखती है ना कि ये तो मुझे 40 लाख का कार मिल गया, तो वो 40 लाख तो अब दो तरह से वो प्राइस कर सकते थे उसको. 20 लाख उनका कॉस्ट प्राइस है लेट्स से, तो इनिशियली वो 22 लाख देते का देते या जो भी है, मतलब है ना, पहला कुछ प्रोडक्ट 22 में निकालते, फिर कुछ निकालते 25 में, फिर धीरे धीरे बढ़ाते प्राइस लेट्स से ईयर ऑन ईयर और व्हाटएवर. दूसरा तरीका है कि वो 40 क्या वो 50 बोलते या 1 करोड़ ही बोलते, और फिर बोलते आपको 50% डिस्काउंट दे रहे हैं या 80% भी डिस्काउंट दे रहे हैं इवन एट अ लॉस. तो यू नो इट्स काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल प्लेइंग विद कंज्यूमर माइंडसेट. मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, चश्मा का नहीं, ये कपड़े का एग्जांपल है. हमें बहुत बार एक कपड़ा दिखता है 5,000 का शर्ट है, कुछ महीने बाद वो 2,500 का बिकने लगता है, ठीक है, और नया लॉट 5,000 का ही दिखेगा आपको, नया दिखेगा, न्यू अराइवल 5,000 का, ओल्ड माल 2,500 का, राइट. और फिर बोला जाएगा देखिए ये 50% ऑफ है. मैं अपना अगर एनालिसिस के हिसाब से बोलूँ एंड अदर्स कैन ऐड, कि ये 5,000 का जो रखा गया ना, ये दिस वॉज जस्ट अ मार्केटिंग स्ट्रेटजी, ये आपके माइंड में बार बार वो हिट करे ये 5,000 का है, ये 5,000 का है, ये 5,000 का है, और 4 महीने बाद वो 2,500 का मिले तो यू से अरे 50% ऑफ हो गया, ले लो ले लो ले लो, तो सेल सड़ाक से हो गया. अब मैं तो चैलेंज करता हूँ कि वो 50% ऑफ में भी उसका 10% मार्जिन निकला होगा, या एटलीस्ट कॉस्ट टू कॉस्ट तो निकला ही होगा, आई मीन लॉस में नहीं बेचा होगा. एंड दिस वॉज होल एज अ मार्केटिंग स्ट्रैटेजी प्लेड इन अ वेरी स्मार्ट मैनर टू सेल थिंग्स इन अ यू नो इन अ जो भी है मतलब आना जाना माल आना जाना वे में. तो सौरभ डू यू एग्री टू दिस कि ये मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है या उनका डेस्परेटनेस था कि उन्होंने डिस्काउंट दे दिया? दोनों है ये. एज अ मार्केटर हम कंज्यूमर के माइंड से प्ले कर सकते हैं. जो आपने बोला वो भी वैलिड होता है कि फ्रेश अराइवल, ये नाइकी और एडिडास के दुकान में बहुत दिखता है, ये फ्रेश अराइवल अलग रहता है और दूसरे 50% ऑफ होता है. तो उनको देखिए, आपको आपको ये भी समझना है कि उनको निकालना भी है प्रोडक्ट, क्योंकि नए नए लॉन्चेस आते जा रहे हैं. मैं बिगेस्ट एग्जांपल देता हूँ, ये आईफोन जब लॉन्च होता है तो जो प्रीवियस वर्जन आईफोन होता है वो 5,000 सस्ता हो जाता है, और बहुत लोग आज के टाइम पे लेट से आईफोन 11 चल रहा है, 12 जो भी चल रहा है, मैं आई एम नॉट एप्पल फैन, बट मेरी वाइफ
आपके पास हर सारे एप्पल प्रोडक्ट्स हैं, तो जब भी कुछ नया आता है शी ट्राइज टू बाय दैट, और लेट से बजट नहीं अलाउ कर रहा है तो जैसे ही नेक्स्ट मॉडल लॉन्च होता है तो प्रीवियस मॉडल वो ले लेती है। तो बहुत लोग ऐसे करते हैं और ब्रांड्स को पता भी होता है कि जैसे आईफोन 11 डालूंगा और मैं आईफोन 10 को मैंने 5000 या 10000 सस्ता कर दिया तो पूरा उसका स्टॉक निकल जाएगा, तो उनकी भी ये स्ट्रेटजी होती है। तो इट वर्क बोथ वेज, और प्रॉफिट तो है ही होता है, इनडायरेक्ट मार्केटिंग। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मतलब पता भी नहीं चला, जानबूझ के किया जाता है क्योंकि पुराना स्टॉक निकालना है तो नेक्स्ट मॉडल लॉन्च करो, और कंज्यूमर इतना सोचेगा नहीं इन जनरल। So Neeraj, do you have any comment on this? I mean, you agree? मैंने एक सौरभ का YouTube चैनल से एक बार एक वीडियो देखा था, और सौरभ ने थोड़ा प्राइसिंग के बारे में वहां पे बात करी थी, जहां पे कुछ एलईडी बल्ब का कुछ एग्जांपल दिया था। तो टॉक ऑन वैल्यू के बारे में सौरभ ने बात की थी, और वो कॉन्सेप्ट बहुत वैलिड है, काफी जगह सिखाया भी जाता है थ्योरेटिकल क्लासेस में, कि प्राइस कहीं ना कहीं आप बीट कर सकते हैं अगर आप वैल्यू पे बात करेंगे तो, और उस चीज को अगर आप समझाने में कामयाब रहते हैं तो कंज्यूमर को बहुत इजीली इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। बाकी कल बात करते हैं, काफी बड़ा टॉपिक है। चलिए ठीक है, चलिए इसको कल कंटिन्यू करते हैं ये, आई थिंक विद मोर एग्जांपल्स, एंड लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड कहां तक डिकोड कर पाते हैं हम लोग। ठीक है, चलिए, गुड नाइट फॉर एंड ऑल द बेस्ट फ्रेंड्स, आई विल शेयर द रिकॉर्डिंग विद यू। Okay, bye.